अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फैज़ुल हसनैन। हमेशा की तरह आप लोगों को हसनैन और समद के चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोगों के साथ शेयर करने वाले कि आप किस तरह जो है अपनी मोबाइल की सेटिंग से अपने कानों का जो मुशाहिदा है वो करवा सकते हैं। हाँ जी, अगर आप डॉक्टर से तंग आ चुके हैं, बार बार मुआयना करते हैं डॉक्टर पे, या आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि मेरे कानों में शायद कोई मसला है, मैं कुछ सुनता नहीं, तो आप अपने मोबाइल से जो है अपने कानों का टेस्ट आसानी के साथ करवा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी का जो ऐप है उसका ज़रूरत नहीं है। मैं इधर जो कोई ऐप वगैरह है उसका बात नहीं करता। आपको अपने सेटिंग से जो है ये सब चीज़ें करवाना है, अपने कानों का टेस्ट करवाना है। तो वीडियो को स्टार्ट करेंगे, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए मेहमान हैं, पहली दफ़ा आ चुके हो, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना और इस वीडियो को लाइक कर देना और दूसरों के साथ जो है शेयर करना, इसको लाजमी करना है, क्योंकि भाई मैं इस तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लाता हूँ और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी लाता रहूँगा। तो चलते हैं अभी वीडियो के मेन मकसद पे और अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। वेलकम बैक गाइस। तो मैं आ चुका हूँ अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ पर आपको सिंपल जो है अपनी मोबाइल की सेटिंग पे जाना है। और जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा मोबाइल का सेटिंग जो है कैरी कर रहा है। तो सिंपल मैं यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करूँगा और उसके बाद जो है यहाँ पर और ऑप्शन जो है मेरे सामने खोल गया है। यहाँ पर मैं ये देख रहे हैं, सॉरी किधर गया, यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का जो ऑप्शन दिया गया है उस पर मैं क्लिक करूँगा और इसको जो है मैं यहाँ से सिंपल स्क्रॉल डाउन करूँगा। जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करूँगा इन सब चीज़ों को मैं यहाँ पर नज़र रखती हुई एयर कस्टमाइज ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, उस पर क्लिक करूँगा। और जैसा मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस जो है मेरे सामने आ चुका है। अच्छा, तो इसके लिए जो है अगर आपका एज जो है अंडर 13 है तो आप सिंपल फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। अगर आपका एज जो है 30 to 60 है तो आप सेकंड वाले ऑप्शन पर, और आप अबाव है तो इस थर्ड वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करवा सकते हैं। अच्छा, तो मेरा जो है अंडर 13 है तो मैं अंडर 30 है तो मैं उस पर क्लिक करूँगा और सिंपल यहाँ पर जो है ऑप्शन दिया गया है कस्टम साउंड प्रोफाइल, उस पर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, फास्ट मोड एंड प्रिस्क्रिप्शन मोड। तो यहाँ पर जो है आप लोगों की मर्ज़ी है। अगर आप जो है अपने कानों का डीप टेस्ट करवाना चाहते हैं बिल्कुल एक्यूरेट, तो आप जो है सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आप एक आर्जी टेस्ट करवाना चाहते हैं तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक आर्जी टेस्ट करूँगा, ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसको भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है कुछ चीज़ें जो है मेरे सामने आ रहा है। अभी आपको क्या करना है, आपको सिंपल एक हेडफोन लेना है या ईयरबड्स लेना है और उसको अपने कानों में लगाना है और आप एक पुरसुकून माहौल में जाना है जहाँ पर शोर वगैरह ना हो, जहाँ पर फालतू आवाज़ें ना हो। तो आपको वहाँ जाना है और ये जो है कुछ साउंड देगा। अगर आपको वो साउंड जो है आप वो काबिल हो जाए कि ये साउंड जो है आप सुन सकते हैं तो आप यस पर क्लिक करें। अगर आपको ये साउंड जो है सुनने नहीं देते तो आप नो पर क्लिक करें। तो यहाँ पर मैं जो है नो पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर जो है मेरा जो परसेंटेज है 4% जो है यहाँ पर हो चुके हैं। यहाँ पर आप इस तरीके से जो है नो यस करके अपने कानों का जो है मुआयना करवा सकते हैं। अगर आपको जो आवाज़ सुनते हैं आप तो वहाँ पर आप यस करें, जो आप लोग नहीं सुनते तो वहाँ पर आप नो करें। अच्छा, ये तो पहले वाला ऑप्शन था। अब आते हैं दूसरे वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर ये जो दूसरा ऑप्शन है ये बड़ी अहम है। तो यहाँ पर मैं प्रिस्क्रिप्शन मोड पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर जो है यहाँ पर कुछ साउंड जो है दे रहा है। जैसे जैसे मैं इसको इंक्रीज़ करूँगा तो साउंड की क्वालिटी जो है, साउंड की वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज़ होता जाएगा। अगर मैं जितना मुझे सुना रहा है मैं
کہہ رہا ہوں کہ یار اتنا مجھے ابھی سن رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر میں اس سے کم کروں تو یہ مجھے سنا نہیں دیتا، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت جو ہے جیسا کہ میں یہاں پر یہ اس آپشن پر میں آ چکا ہوں، تو اتنا آواز جو ہے میں سن سکتا ہوں۔ اگر میں اس سے جو ہے تھوڑا انکریز کرو تو وہ زیادہ سن سکتا ہوں، اگر تھوڑا سا ڈیکریز کرو تو میں وہ نہیں سنتا۔ اچھا، ایک لیول جو ہے آپ کو ڈیکریز کرنے سے کم جو ہے سلیکٹ کرنا ہے، جیسا کہ میں اس سے اگر کم کروں، ٹھیک ہے، مائنس پر کلک کروں تو یہ آواز جو ہے میں نہیں سنتا۔ اگر میں پلس پر جو ہے کلک کروں تو یہ آواز جو ہے ابھی میں سن سکتا ہوں۔ تو سمپل میں اس کو سن سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر میں اوکے پر کلک کروں گا، اور یہ جو ہے یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر 2% ہو گیا ہے۔ اس کو آپ کو 100% تک کرنا ہے۔ یہاں پر لیفٹ اینڈ رائٹ کان بھی آپ لوگوں کو دے رہا ہے کہ آپ کے رائٹ میں مسئلہ ہے یا لیفٹ میں مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو ہے آسانی کے ساتھ اس کو کروا سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں بھائی، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کو ملتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو اور اچھے لگے ہوں گے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا، دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے بھائی فیض اللہ حسنین کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔